हाँ आई थिंक वो या लाइन आउट। शैल वी स्टार्ट? यस वी कैन स्टार्ट। ओके। हाय एवरीवन, माय नेम इज संदीप चंद्रा, आई एम द चीफ एडिटर ऑफ कैंपस स्टूडियो मीडिया। कैंपस स्टूडियो इज अ मीडिया टेक एंड अ स्टोरी टेलर प्लेटफॉर्म फॉर कॉर्पोरेट एचआर लीडर्स, एकेडमिशियंस, स्टार्टअप्स एंड वेल एज वेल एज द एंटरप्रेन्योर्स इन इंडिया। So in our first chapter of Campus Studios new series, Talk Talk with Sandeep Chandra. Thank you for joining us for this session. Now it's time to introduce our guest of today, that Mr. Vaibhav Sharma. Vaibhav is the co-founder of EduFarm. EduFarm is a edtech startup based in UT of Jammu and Kashmir. Thank you so much, Vaibhav, for joining us and helping the students in this difficult time. So Vaibhav, please introduce yourself with our audience. Thank you, Campus Studio, and it's my profound privilege to interact with students and Campus Studio audience. So my full name is Vaibhav Sharma, and I am the co-founder of EduFarm, and along with EduFarm, I'm the co-founder of Travelers Dose and the Himalaya 60, which is a tourism company. So I did my master's in tourism management from University of Jammu, and I'm pass out of 2008. So then I joined corporate and I started my first job was in Mumbai. 2008 I started my career as a management trainee. Until 2015 I worked in corporate and I was working in Bombay. And my last assignment was with Make My Trip as a manager. So after that, I took entrepreneurial plunge and I started travel companies in Bombay. Then I shifted the operations to Jammu as well as Kashmir and Himachal. And recently we have in COVID times where this touch-free technology is need of hour, we have launched EduFarm, which is just a new baby. In May end, in 2020 May end, we launched this product. Okay. This is so, Vaibhav, please. So, Vaibhav, please tell us about more about EduFarm. So, for about EduFarm, अगर हम सरल भाषा में अगर students के लिए मैं बोलूं, so ये एक platform है, एक website है, जहाँ पे हमारा main motto है to connect educators, instructors, and students with the use of technology. Everything is online, so it is a platform. Everything is online, touch free. You don't need to go to classes, you don't need to go anywhere. So at the convenience of home, you can interact with educators and instructors. And there are many salient features. So one of our very good product is mock test series. So it's totally a real-time mock test series where students can evaluate how they are, what is their progress. So we have launched a mock test series for account assistant, which is just government of JNK is have issued that this exams will be on fast track mode. So this is our first product, and EduFarm as a product, we are catering to students. So students are our customers, and we are providing platform to instructors and educators as well. So Vaibhavji, what is the purpose behind this EduFarm? EduFarm देखिए, जैसे कोविड टाइम में बेसिकली ये बहुत मेरे जो कलीग्स थे, मेरे जो मैंने EduFarm का, मैं आपको टीम का थोड़ा सा ब्रीफ दे दूं, तो मेरी टीम में चार को फाउंडर्स हैं। पहले सुविज्ञ कपूर, जो आईटी हेड हैं, जिन्होंने टेक्नोलॉजी पे पूरा काम किया है। सो ही हैज अ टीम ऑफ 4-5 पीपल वेयर ही हेड्स द टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट। सो टेक्नोलॉजी एंड डेवलपमेंट इज टेकन केयर बाय सुविज्ञ कपूर। Then there is Ambisha Sajdeva for marketing, for content development. Ambisha is taking care. She's based out of Delhi, but she keeps on traveling Jammu and Delhi. So, उन्होंने पूरा content and marketing is taken care by her. Then Sahil Mehta. Sahil Mehta is academic head for everything academic. So, he has a battery. He's a team of instructors. He has a team of educators, team of faculty. We have a very good faculty. So he is taking care of faculty and all the online content, which is like on the product, like account assistant, this mock test series. So this has been designed under the guidance of Mr. Sahil Mehta. His team has designed of instruction, and I am taking care
मैं जो देख रहा हूँ वो स्ट्रेटेजीज और अलायंसेस देख रहा हूँ, हाउ टू टेक दिस फर्दर, ये एडुफैम को हम आगे कैसे लेंगे और हमारा पर्पस कैसे आया। कोविड टाइम में सबसे ज्यादा जरूरत पड़ गई टच फ्री टेक्नोलॉजी की, एक एकदम से ऐसा टाइम आया JNK में जहाँ पे 2G इंटरनेट है, जहाँ पे वे नॉट मच एडवांस, जैसे बॉम्बे मेट्रोज में जो एजुकेशन का सिनेरियो है, एक नीड आ गई वेयर एडटेक स्टार्टअप की बहुत ज्यादा जरूरत थी इंस्ट्रक्टर्स को भी, एजुकेटर्स को भी और स्टूडेंट्स को भी, बिकॉज स्टूडेंट्स अब अपने कोचिंग क्लासेस नहीं जा सकते। तो वहां पे हमें एक लगी कि इस चीज की बहुत जरूरत है और क्यों ना हम एक बहुत नॉमिनल कॉस्ट पे ड्यूरिंग दिस कोविड टाइम्स, जहां पे हमारे यहां पे अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज्यादा है, वी कम अप विद एकेडमिक प्रोडक्ट, वी कम अप विद कॉम्पिटिटिव एग्जाम प्रोडक्ट एंड मेनी प्रोडक्ट्स विच हेल्प द स्टूडेंट। तो मेन कॉन्टेक्स्ट ऑफ दिस create a difference and make a difference in the life of students who buy or who use our services. Okay. So this is the sole purpose. Okay. So Vaibhav ji, agar baat karte hain Edufam ke features ki, to kon kon se features isme inbuilt hai? Fee ek online platform hai, which is hamari technology bahut hi achhi technology hai. To sabse pehle main feature bolunga mock test. यहाँ पे आप रियल टाइम स्टूडेंट्स जो हैं रियल टाइम मॉक टेस्ट दे सकते हैं। हमने पूरा सिंप्लीफाई किया है प्रोसेस, वंस दे कंप्लीट देयर मॉक टेस्ट उनका पूरा आंसर आ जाएगा कि कितने उन्होंने मार्क्स गेन किए और कितने उन्होंने क्वेश्चंस गलत किए और सबकी आंसर की भी आ जाएगी। सबसे अच्छा फीचर जो स्टूडेंट्स बहुत अप्रिशिएट कर रहे हैं मॉक टेस्ट है। देन वी हैव वीडियो, हम बहुत सारे इंस्ट्रक्टर्स और एजुकेटर्स दे कैन शेयर, हमारा जो बैकएंड है वो हम उनसे शेयर करते हैं, सो दे कैन शेयर देयर वीडियोस, प्री रिकॉर्डेड वीडियोस जिनका हम रेजोल्यूशन कम करके 2G में भी देख सकते हैं। सो ये दो फीचर्स हैं, वन इज, और ये प्लेटफॉर्म कंप्लीटली एजुकेशन के लिए, यहाँ पे एजुकेटर्स अपने नोट्स अपलोड कर सकते हैं, स्टडी मटीरियल अपलोड कर सकते हैं, मॉक टेस्ट सीरीज। सो दीज आर द मेन फीचर्स, वन इज प्री रिकॉर्डेड वीडियोस, सेकेंड इज मॉक टेस्ट सीरीज, और थर्ड इज एजुकेशनल कंटेंट, एवरीथिंग कैन बी एनेबल्ड इन दिस Edufam, दीज आर द फीचर्स। ओके, सो वैभव जी सारे फीचर्स आपने बता दिए, अगर हम बात करते हैं बेनिफिट्स की, तो अगर स्टूडेंट जो है Edufam के पेज पर आता है या उसके वेबसाइट पर आता है तो उसको क्या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे? देखिए बेनिफिट्स, हमारा कॉन्टेक्स्ट ही ये था कि वी वांट टू मेक ए डिफरेंस इन द लाइव्स ऑफ स्टूडेंट्स ऑफ दिस रीजन। तो अभी कोविड टाइम में देयर इज अनाउंसमेंट की देयर आर 2000 पोस्ट ऑफ असिस्टेंट अकाउंटेंट्स इन पंचायत। सो गवर्नमेंट इज एक्सपेंडिंग पंचायती राज डिपार्टमेंट हेयर इन जम्मू एंड कश्मीर, तो ये 2000 वैकेंसीज निकली और बहुत सारे स्टूडेंट्स एक असमंजस में थे कि हम ये वैकेंसीज तो निकली हैं बट हम कैसे बाहर जाके पढ़ें, या तो हमने ये चीज ईज करने के लिए हमने एक मॉक टेस्ट सीरीज निकाली विच हैज बीन डिजाइन बाय जो भी इंस्ट्रक्टर्स ने डिजाइन की, दैट तो मतलब दे हैव वास्ट एक्सपीरियंस, और हमने 10 मॉक टेस्ट सीरीज निकाले कि बच्चे अपने घर में बैठ के और 2G इंटरनेट की स्पीड पे अपने मोबाइल से वो मॉक टेस्ट दे सकते हैं, और हमने कॉस्ट भी बहुत ही नॉमिनल रखी विच इज वेरी पॉकेट फ्रेंडली, और कोविड टाइम पे वी डोंट वांट टू गिव स्ट्रेन टू पेरेंट्स एज वेल एज स्टूडेंट्स। सो मॉक टेस्ट सीरीज इज राइट अवे इज द मेन फीचर विच कैन बी अवेल्ड बाय स्टूडेंट्स एंड दे विल रियली एंजॉय दिस प्रोजेक्ट प्रोडक्ट। ओके, तो वैभव जी अगर बात करते हैं, आपने जैसे बताया ना कि आपकी जो मॉक टेस्ट सीरीज है अभी अकाउंटेंट की पोजीशन, अभी कौन कौन सी और जो फ्यूचर में सारी जितनी भी ओपनिंग्स आएगी वो सारी की सारी मॉक टेस्ट में कन्वर्ट हो जाएगी? बेसिकली हमारा फोकस, अभी नोटिफिकेशन भी आए हैं कि देयर आर मोर लाइक अभी 10,000 जॉब्स का विच इज क्लास 4 एम्प्लॉयज, उनकी भी निकलेगी, वी आर ऑल्सो वर्किंग ऑन दैट। तो हम बेसिकली वी हैव लॉन्च जस्ट 29th में वी हैव लॉन्च आवर प्रोडक्ट, तो अभी वी आर जस्ट इन रीसेंट स्टेज, इट इज बीटा, हम टेस्ट प्रोडक्ट टेस्ट कर रहे हैं साथ में और बहुत इनिशियल स्टेज है। तो फर्स्ट प्रोडक्ट जो हमारे स्टूडेंट्स आर लाइकिंग इट और बहुत सारे स्टूडेंट्स अवेल कर रहे हैं वो मॉक टेस्ट सीरीज पंचायत अकाउंट असिस्टेंट की है, बट फ्यूचर में हम जैसे जैसे ग्रो करेंगे वी विल बी एडिंग
बहुत सारे प्रोडक्ट्स, बहुत सारे मॉक टेस्ट सीरीज, जितने भी जेएनके में एग्जाम्स होंगे विच इज रेलेवेंट टू दिस यूटी, वी विल कम अप विद मॉक टेस्ट सीरीज और उनका स्टडी मटेरियल और उनके रिलेटेड प्रोडक्ट. बट राइट अवे द प्रोडक्ट इज मॉक टेस्ट सीरीज जो हमारे वेबसाइट पे एक्टिव है एंड अवेल्ड बाय स्टूडेंट्स. ओके, तो वैभव जी दूसरी बात मैं कहता हूँ, जो स्कूल स्टूडेंट्स है तो उनके लिए ये प्लेटफॉर्म कुछ हेल्प कर सकता है? यस, अभी जैसे हमें बहुत सारे एजुकेटर्स ने हमें अप्रोच किया कि दे वांट टू अपलोड देयर कंटेंट. बहुत सारे टीचर्स ऐसे हैं कि मिड साइज उनके ट्यूटोरियल्स हैं या वो क्लासेस लेते हैं, उनके पास 20 स्टूडेंट हैं, 40 स्टूडेंट हैं, बट इस टाइम पे 2G पे वो क्लासेस नहीं ले पा रहे हैं. तो हमें उन्होंने अप्रोच किया है, सो वी आर जस्ट वैलिडेटिंग द कंटेंट. हम उनका कंटेंट देख रहे हैं, अप्रूव कर रहे हैं. तो अभी हमारी वेबसाइट पे आपको केमिस्ट्री 11th और 12th की केमिस्ट्री का आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट. बट वी आर वर्किंग ऑन दिस प्रोडक्ट की वीडियोस हम और मतलब एजुकेटर्स और इंस्ट्रक्टर्स के और प्रोडक्ट्स और एजुकेशन मटेरियल जो 11th के स्टूडेंट के लिए रेलेवेंट है, 12th के स्टूडेंट के लिए, 9th के स्टूडेंट के लिए, 10th के स्टूडेंट के लिए, सो ग्रेजुअली वी विल बी कमिंग अप विद दीस सब्जेक्ट्स एंड दीस कोर्सेज ऑल्सो. ओके, तो अगर मैं बात करता हूँ Edufam की, तो Edufam की USP क्या है जो बाकी सब प्लेटफॉर्म से आपको अलग करती है? अगर आप स्टेट की यूटी की बात करें तो यहाँ पे अगर हम मैं अभी मॉक टेस्ट सीरीज पे ही फोकस करूंगा, सो दिस इज टोटली ए रियल टाइम मॉक टेस्ट सीरीज जो आप देंगे तो लास्ट में मार्क्स आ जाएंगे आपके. सो इट इज सेम एज जैसे आप किसी एग्जामिनेशन में जाते हैं, यू गिव योर एग्जाम, यू गेट योर नंबर. सो इट इज ए रियल टाइम एक्सपीरियंस rather than, क्योंकि future will be tests will be conducted online COVID scenario में. और आगे परसों announcement भी हुई, Dr. जितेंद्र सिंह जी ने announcement की कि common entrance test जो होंगे for non-gazetted post it will be online test. So student hands-on experience अगर वो हमारी site पे करता तो उसको पहले ही hands-on experience मिल जाएगा कि उसका experience exam center में कैसे होगा. पहले तो हमने कॉस्ट का भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव कॉस्ट है. दीज आर 10 मॉक टेस्ट सीरीज. एक मॉक टेस्ट सीरीज है जिसमें 10 मॉक टेस्ट हैं, 120 क्वेश्चंस हैं उनमें. हर मॉक टेस्ट सीरीज में 120 यूनिक अलग अलग क्वेश्चंस हैं. तो उसका हमने 19 रुपीज, मतलब अगर आप कॉस्टिंग करें तो 19 रुपीज पर मॉक टेस्ट हमने कॉस्ट रखी है. सो विट इज 199. कोविड टाइम पे वी डोंट वॉन्ट टू चार्ज, इट इज जस्ट सर्विस टू द स्टूडेंट्स दैट दे कैन अवेल दिस. और देर आर पेमेंट मोड्स, मतलब हमने जो स्टूडेंट्स कैन गो ऑन वेबसाइट, दे कैन बाय नाउ. जैसे आप Amazon, Flipkart, इन पे शॉपिंग करते हैं, सो दे कैन क्लिक द लिंक, दे कैन पे बाय नेट बैंकिंग, दे कैन पे बाय क्रेडिट कार्ड, दे कैन पे बाय डेबिट कार्ड. सो इट इज टोटली टेक्नोलॉजिकली एनेबल. उनको कहीं बैंक में जाके पैसे जमा करने की जरूरत नहीं है. हमारा पेमेंट लिंक इंटीग्रेटेड है, दे कैन पे ओवर देयर देयर एंड देन. अच्छा, मेरे को बताइए सर, अगर स्टूडेंट्स को एनरोल होना है आपके वेबसाइट पर तो वो एनरोल कैसे होगा? जी, तो सभी स्टूडेंट्स को www.edufam.in हमारी वेबसाइट है. आप जब इस पे जाएंगे तो कोर्सेज की ऑप्शंस दी हैं. आप कौन सा कोर्स सिलेक्ट करते हैं, विच एवर, जैसे आप मॉक टेस्ट सीरीज सिलेक्ट करते हैं, यू आर समवन हुज जॉब एस्पायरेंट, आप वो मॉक टेस्ट सीरीज जब क्लिक करेंगे सो देन देयर इज ऑप्शन बाय नाउ. आप जब बाय नाउ करेंगे फिर आप पेमेंट गेटवे पे जाके पेमेंट करेंगे एंड देन दे विल आस्क फॉर फ्यू वेरी, सिर्फ 4-5 वेरी सिंपल, 3-4 वो आएंगे. एक तो आपका नेम, योर सरनेम, फैमिली नेम एंड योर ईमेल आईडी एंड योर पासवर्ड विच यू वांट टू क्रिएट टू एक्सेस. तो ये 4 चीजें आपसे पूछेगा एंड देन यू कैन एक्सेस द मॉक टेस्ट सीरीज. ओके, कूल. और अगर स्टूडेंट को रीच करना है आप तक, वो कैसे पहुंचे सर? जैसे आपने वेबसाइट का पता है, वेबसाइट का यूआरएल बता दिया, और कौन कौन से सोर्सेज है जहाँ से वो रीच कर सकता है आप तक? जी, दे कैन रीच अस ऑन आवर फेसबुक पेज edufam edufam.in.
They can reach us on Twitter, edufam.in, and they can reach us on Instagram, edufam.in. And on our website, we have shared our contact details also. If they want to call us, we are available, and everything is given on our website. So they can reach us any of the, they can tweet us, they can FB us, they can Insta mein message dal sakte. Jo bhi unke liye convenient hai, we will answer them. Any query, we will love to answer. ओके वैभव जी, आखिरी में एक क्वेश्चन पूछता हूँ, क्योंकि उसके बाद मेरे पास कुछ सेटअप क्वेश्चंस है जो कि मेरे पास स्टूडेंट के थ्रू आए हैं, जी, वो भी क्वेश्चंस मैं आपसे शेयर करूंगा. बट उससे पहले मुझे बताइए, जो एडटेक का जो फ्यूचर है, स्पेशली जो यूपी जम्मू एंड कश्मीर का है, उसको कैसे देखते हैं आप? देखिए, कोविड टाइम में दिस हैज ग्रोन, एडटेक हैज ग्रोन 10x और 20x. आपने देखा होगा कि एवरी स्टूडेंट इज गोइंग टू एडटेक प्लेटफॉर्म्स. Or as far as UT J&K is concerned, we don't have our own any edtech platform which is focused on J&K. So edtech ka ek aur cheez, agar aap stats dekhe, to Economic Survey of India 2016 ka report tha ki 24.2% unemployment rate hai J&K mein, which is higher than national unemployment rate. National unemployment rate is 13.2%. So jahan pe ये थे 18 साल से लेके 18 to 29 ईयर्स के बच्चे, जो हमारे यहाँ पे 24% एम्प्लॉय. दीज आर स्टूडेंट्स हु आर लुकिंग फॉर एकेडमिक एंड कॉम्पिटिटिव थिंग्स. तो ये एक बहुत बड़ा मार्केट है, और फ्यूचर टच फ्री टेक्नोलॉजी का है, बिकॉज नो वन, अभी तक कोविड टाइम सितंबर तक देयर विल बी नो क्लासेस. So EdTech has huge potential in this state, and only कि यहाँ पे 2G है तो हमें वैसे tweak करना है. तो mock test series पहले launch करने का वही था कि यहाँ पे 2G था, but जो भी courses भी हम launch करेंगे, they will be accessible by 2G. तो हमारा main, we are keeping in mind J&K and EdTech. जो आपने question पूछा, EduTech has a huge potential in the coming times, because now classes and these things due to COVID and viruses are becoming irrelevant. So online education will be the upcoming and forthcoming attraction. Okay. So Vaibhav ji, now start the questions. मैं आपसे questions के answer जानना चाहूँगा. एक हमारी student है जो कि आपका जो ये series है उस पर काम कर रही है, उनका नाम है हीना भट्ट. उन्होंने question किया है, do we get the answers or the questions at the end of the series? जी, ये बहुत रेलेवेंट क्वेश्चन है. और जब भी आप एग्जाम कंप्लीट करेंगे, लाइक देयर आर सेट ऑफ 120 क्वेश्चंस, वंस यू कंप्लीट 120 क्वेश्चंस, सो देयर इज ए इलेबोरेट आंसर की विच गिव्स कि ये आपका गलत है, ये आपका ठीक है, यू हैव सिक्योर्ड दिस मच मार्क्स, आपने 120 में से 100 सिक्योर किया है, आपने 80 सिक्योर किया है. सो दिस फीचर इज एनेबल्ड इन आवर वेबसाइट. ओके, दैट्स कूल. नेक्स्ट क्वेश्चन है मिस निशु किरण, वो कहती हैं कि आर वी एबल टू रिपीट द मॉक टेस्ट? जी, ये टोटली ऑनलाइन थिंग है. सो दिस, आफ्टर पेइंग 199, यू गेट द एक्सेस ऑफ दीज मॉक टेस्ट टिल द पेपर्स आर नॉट, जब तक ये एग्जाम नहीं होगा तब तक ये आपके पास एक्सेस होगा. सो ये, दिस इज आपकी चॉइस है कि हाउ मेनी टाइम्स यू वॉन्ट टू रिपीट. देर इज नो कैप ऑन दिस, इट इज टोटली यूजर्स चॉइस, वो कितनी बार प्रैक्टिस करना चाहता है और कितनी बार रिपीट करना चाहता है. सो वी हैव केप्ट ओपन एंड टिल एग्जाम्स इट इज विद यू, एक्सेस इज विद यू. नेक्स्ट क्वेश्चन इज फ्रॉम विजय. विजय कहते हैं कि मोबाइल ऐप कब आप लॉन्च कर रहे हैं? जी, हमने जब लॉन्च किया था तो वी केप्ट इन माइंड कि बच्चे मोबाइल पे ही देखते हैं, तो हमने इसको टोटली मोबाइल फ्रेंडली रखा है. तो बेसिकली आजकल बहुत सारी ऐप्स हैं, तो हर ऐप एक डाउनलोड करना फोन की मेमोरी यूज करता है. तो उसी आइडिया से हमने एक वेबसाइट बनाई विच इज मोबाइल फ्रेंडली, एंड यू कैन एक्सेस मॉक टेस्ट सीरीज विच आर टोटली, जैसे ये लैपटॉप पे दिखेगा, कंप्यूटर पे दिखेगा, वैसे ही ये मोबाइल पे दिखेगा. मानो यानी आपकी जो राइट अवे वो यूजर फ्रेंडली है. ओके, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निशांत निश्चित शर्मा है, उन्होंने कहा है कि आप जिस इस पोर्टल पर ना कुछ बुक्स को भी सजेस्ट कीजिए, और रेफरेंस ऑफ द बुक्स भी सजेस्ट कीजिए. आई
आपकी आवाज नहीं आ रही सर, काइंडली रिपीट द क्वेश्चन. या आई हैव अ क्वेश्चंस फ्रॉम निशित शर्मा. वो कहते हैं कि आप बुक रेफरेंस भी मेंशन कीजिए, सजेशन है उनका. जी बेसिकली अभी कोविड टाइम में इट इज स्टूडेंट्स आर स्टक एट होम और बुक्स का भी देर आर फॉर दिस अकाउंट असिस्टेंट अभी बहुत सारी बुक्स नहीं हैं. विद ग्रेजुअली माई टीम ऑफ इंस्ट्रक्टर्स एंड एक्सपर्ट्स कैन सजेस्ट, सो आई एम नॉट द राइट पर्सन टू सजेस्ट बुक, बट कोविड टाइम्स में वी सजेस्ट यू मेजोरिटी ऑफ यू गो फॉर ई बुक्स बिकॉज बुक्स एंड इन्फेक्शंस कैन बी इंटर रिलेटेड. सो तो नेक्स्ट क्वेश्चन है मीनाक्षी काक का. वो कहती है कैन वी सेव द मॉक टेस्ट. जो ये मॉक टेस्ट है दीज आर टोटली ऑनलाइन, सो देर इज नो नीड टू सेव. आपको सेव करने की जरूरत नहीं है. वंस यू एक्सेस द मॉक टेस्ट आप इसको बार बार कर सकते हैं. सो दिस इज एक्सेसेस विद यू, आपके मोबाइल पे एक्सेस है, आपके पास लॉग इन ईमेल आईडी है और पासवर्ड है विच इज विद यू, तो आप कभी भी ये एक्सेस कर सकते हैं. सो देर इज नो नीड टू सेव, इट इज टिल द टाइम एग्जाम्स नहीं होते ये फीचर आपके साथ ही रहेगा, आप कभी भी एक्सेस कर सकते. ओके लास्ट है क्वेश्चन मिस्टर जैन का. वो कहते हैं कि वीडियो लेक्चर्स और जो काउंसलिंग सेशंस है और वो फीचर्स का बैड हो जाएगा आपकी इस वेबसाइट के साथ. बेसिकली वी आर आल्सो बेबी टिल, हमने मई एंड में ही लॉन्च किया है, तो ये सभी फीचर्स बेसिकली जो भी वी आर ए प्लेटफॉर्म जो हमें एजुकेटर और स्टूडेंट का गैप हमें फिल करना है. तो बहुत सारे अच्छे एजुकेटर्स हु वुड लव टू कम ऑन आवर प्लेटफॉर्म, हम उनको लाएंगे और जो भी स्टूडेंट्स की रिक्वायरमेंट्स होंगी वी वुड लव टू फुलफिल, बट इट विल बी नियर फ्यूचर. राइट अवे हमारे पास केमिस्ट्री की क्लासेस हैं विच इज फॉर 11th एंड 12th, बट वी विल बी एडिंग मोर फीचर्स जैसे जैसे हमें एजुकेटर्स इंस्ट्रक्टर्स हु विल बी कीन टू अपलोड देयर कोर्सेज, सो वी विल बी एक्सपेंडिंग द कोर्सेज, बट इट विल टेक सम टाइम. ओके हाँ वो तो है ही, अभी तो शुरुआत ही है. जी जी सर, इन द एंड स्टूडेंट्स को क्या मैसेज देना था. स्टूडेंट्स को ये मैसेज देना चाहूँगा मैं अभी अपना, आई एम वेरी द कॉन्टेक्स्ट इज अकाउंट असिस्टेंट एग्जाम. तो जो भी इफ यू आर ग्रेजुएट एंड यू हैव 50% मार्क्स यू आर एलिजिबल फॉर दिस. एंड बहुत एक खुशखबरी है कि 27th मई को एक मीटिंग हुई एडमिनिस्ट्रेटिव काउंसिल की अंडर द चेयरमैन ऑफ ऑनरेबल लेफ्टिनेंट जनरल जी सी मुर्मू जी. सो ही हैज गिवन द इंस्ट्रक्शंस एंड he has given the approval to conduct this exam on fast track mode. और ये exam का कोई interview भी नहीं है, only written test है. Service Selection Recruitment Board सिर्फ written test conduct करेगा. So there will be no interview. And there will be very stiff competition, like 2000 vacancies हैं. So we are expecting more than 50 or 60,000 students filling the form. सो यू कैन इमेजिन कि आप इमेजिन कर सकते हैं कि आपको 2000 पोस्ट निकली हैं एंड देन 60,000 बच्चा फॉर्म भरेगा. सो देर विल बी स्टिफ कॉम्पिटिशन एंड आर वर्ड ऑफ एडवाइस टू स्टूडेंट्स इज यू हैव टू वर्क हार्ड. आप कहीं बहुत सारा मटेरियल आपको पढ़ना पड़ेगा एंड मॉक टेस्ट सीरीज विच इज वन ऑफ द फीचर वी हैव गिवन यू. सो आप कोई भी फीचर मतलब कोई भी चीज डोंट कीप एनीथिंग लेफ्ट. आप स्टडी मटीरियल भी पढ़िए, आप प्रैक्टिस भी कीजिए और मॉक टेस्ट भी कीजिए बिकॉज देयर विल बी स्टिफ कॉम्पिटिशन. और JNPT के स्टूडेंट्स को सेकेंड मैसेज यही है कि दो यहाँ पे 2G है बट यूटिलाइज योर टाइम वेरी जुडिशली क्योंकि देयर विल बी नाउ सीरीज ऑफ रिक्रूटमेंट्स एंड दो वी आर मोर डिपेंडेंट ऑन गवर्नमेंट जॉब. सो 10,000 न्यू पोस्ट जिसका नोटिफिकेशन अभी आने वाला है, सो दैट विल बी 4th क्लास रिक्रूटमेंट, तो वो भी बहुत जल्दी फास्ट ट्रैक पे होने वाली है. सो वी हैव टू कीप, वी हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर दिस. ओके वैभव जी, एक क्वेश्चन मेरा है लास्ट में. अभी जैसे हम मॉक टेस्ट की बात कर रहे हैं, जॉब ओपनिंग्स की बात कर रहे हैं, तो अभी यूटी में जम्मू एंड कश्मीर ने भी बहुत सारी ओपनिंग्स डाली हैं, 1500 मोर देन 1500 पोजीशंस हैं, तो उसके लिए क्या कुछ अरेंजमेंट कर रहे हैं कि कुछ उसके लिए मॉक टेस्ट अरेंज कर रहे हैं. सर मैं आपका क्वेश्चन मिस किया, मैंने आपकी वॉइस थोड़ी ब्रेक की. मैंने कहा नो वाइज, मैं दोबारा से रिपीट करता हूँ. मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे आपके जो मॉक टेस्ट हैं वो वैकेंसीज के रिलेटेड है, राइट? अभी जैसे जम्मू एंड कश्मीर के यूटी में जम्मू एंड कश्मीर के बैंक की बहुत सारी पोजीशंस आई हुई है, मोर देन 1500 पोजीशन है, तो उसके लिए क्या कुछ मॉक टेस्ट जो है वो मानो अरेंज कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए? हाँ,
जेके बैंक का जो मॉक टेस्ट सीरीज है उस पर अभी हम राइट अवे वेयर नॉट मच वर्किंग, क्योंकि बहुत सारे सोर्सेज हैं. मतलब जेके बैंक का ये है कि तो हमारा मेजर मेजर फोकस वही है कि जो मटेरियल बच्चों को नहीं मिल रहा है एंड एट ए वेरी नॉमिनल कॉस्ट वी विल गिव देम. अभी राइट अवे जेके बैंक पे हम फोकस नहीं कर रहे हैं, बट मे बी टीम ऑफ जो हमारी टीम है अकेडमिक टीम, दे आर दी राइट दे आर रेलिवेंट टू give us update on this. We will keep you posted, but right away hum JK Bank pe bahut zyada focus nahi kar rahe, so it will be on posts which are not much touched. The JK Bank ka material aapko bahut sari jagah se mil jayega, but hum aisi post pe kar rahe jahan pe bahut sare players nahi aapko material provide kar rahe aur bahut sare students, there is dearth of material and there is dearth of mock test on account assistant. So hamara focus abhi ye hai, but we will be coming up with many mock test and educational material on our website. Okay sir, thank you so much sir for spending your time with us, and I would like to all the very best for your venture sir. Main chahta hu ki more and more students ko benefit mile aapke is venture se, and baki I've been in touch, and ye jo video hai more and more students tak pahunche, so that unke related jo bhi questions hoge wo aap humko put kar sakte hain, so that hum dobara se ek नया से एक सेशन कर सकते हैं, दोबारा से वैभव जी को बुला सकते हैं ऑन पैनल विद लॉट ऑफ क्वेश्चंस सर. थैंक यू सो मच सर. एंड सर ऑन बिहाफ ऑफ टीम एडुफैम आई वुड थैंक यू फॉर गिविंग अस अपॉर्चुनिटी. और ये टीम एडुफैम का फर्स्ट इंटरव्यू है, सो वी आर आल्सो अ बेबी एज ए स्टार्टअप, सो दिस इज आवर फर्स्ट इंटरव्यू एंड वी एक्नॉलेज यू फॉर गिविंग अस दिस अपॉर्चुनिटी. थैंक यू कैंपस स्टूडियो. थैंक यू सो मच. प्लेजर ऑल ऑन माय साइड. थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच.